दोस्तों आज पतंग दिवस है, तभी भीम को एक पतंग दिख जाता है जो बहुत बड़ा होता है। तभी नन्हा भीम उस पतंग को पकड़ने चला जाता है और उसके पीछे पूरे गांव के लड़के लोग चले जाते हैं। कालिया भी भीम से आगे निकल जाता है। लड़के आगे जाकर दीवार से टकरा जाते हैं, परंतु भीम दीवार तोड़कर आगे निकल जाता है जहाँ पर बच्चों को जाना निषेध है क्योंकि यह शेर का एरिया होता है। लेकिन नन्हा भीम शेर को पार करते हुए एक लकड़ी ऊपर उछल कर सीधा पतंग पर बैठ जाता है, जिसे देख सभी हैरान हो जाते हैं। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब करो। पहले तो वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, लाल कलर का बटन नहीं से